हेलो फ्रेंड्स, फूडी टेक चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, अनबॉक्स करने वाले हैं गूगल होम मिनी। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आप सबसे पहले आप देख सकते हैं बॉक्स पर गूगल होम मिनी ब्रांड नेम लिखा हुआ है। उसके राइट साइड पे आप देख सकते हैं यहाँ पर गूगल को कैसे हम यूज़ कर सकते हैं और कुछ पूछ सकते हैं। जस्ट स्टार्ट विथ ओके गूगल, इस तरह से बोल के आपको शुरू करना है। और गूगल बॉक्स पर देख सकते हैं यहाँ पर राइट साइड पर यहाँ पर किस किस को सपोर्ट करता है, गूगल प्ले म्यूज़िक और गाना और यूट्यूब को और बहुत सारे इस एप्लीकेशन से आप देख सकते हैं यहाँ पर। चलिए दोस्तों आप बढ़ते हैं बॉक्स की ओर। अब बॉक्स ओपन कर लेते हैं। इस तरह से गूगल मिनी होम आता है। इसके हम इससे बाद में बात करेंगे। उसके अंदर मिलता है यूज़र मैनुअल यानी यूज़र गाइड, आप इसको पढ़कर इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आप देखते हैं बॉक्स की ओर और कुछ बॉक्स में है। और इसके साथ मिलता है एक चार्जर, यानी इसको कंटिन्यू से पावर देता है। इसको इस तरह से आता है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं गूगल होम मिनी की। ये है काफ़ी बढ़िया है, बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है। ग्रे और वाइट कलर में बना हुआ है। और टॉप साइड में देख रहे हैं क्लॉथ का बहुत ही सॉफ्ट और स्मूथ। और नीचे इसलिए मैं देख सकते हैं यहाँ पर एक रबर टाइप का एक बहुत ही ग्रिपर ये दिया हुआ है। उसके नीचे देख रहे हैं गूगल का लोगो है। और उसके साथ एक चार्जर पोर्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं। और उसके साथ एक ऑन ऑफ बटन यानी माइक ऑन ऑफ बटन। और यहाँ पर दिया हुआ एक रीसेट का छोटा सा एक बटन, इसको आप प्रेस करके रीसेट कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सक रहे हैं यहाँ पर इसको इस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं। और इसको हम और हमारे बोर्ड को कनेक्ट कर सकते हैं और इस तरह से ये ऑन हो जाएगा। ये यहाँ पर सेंसर टच है, इसको वॉल्यूम अप एंड डाउन हो जाएगा इससे सेंसर से टच करने के बाद। चलिए दोस्तों इसे गूगल से बात करके देखते हैं। Okay, Google. How are you? I'm feeling lucky. How can I help? Do you like Siri? I know she's from Cupertino. That's pretty close to Mountain View. Google. How you look like? I never know how to describe myself. इस तरह से गूगल बात करता है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह हम अमेजिंग प्रोडक्ट रिव्यू करते रहेंगे। थैंक यू।